अगर आपका कॉमेडी चैनल है या टेक चैनल है तो आपको इफेक्ट की जरूरत होती होगी। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा एक ऐसी वेबसाइट जिससे आप भर भर के फ्री में इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हो। तो वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो गाइस, सबसे पहले आपको गूगल ओपन कर लेना है और सर्च पर क्लिक करके सर्च करना है माई इंस्टेंस। फिर आपको ये वेबसाइट दिख जाएगी। इस पर क्लिक करके आपको दिखेंगे इतने सारे इफेक्ट। तो जो भी इफेक्ट आपको अच्छा लगे वो आप सुन भी सकते हो और डाउनलोड भी कर सकते हो। तो डाउनलोड करने के लिए इस पर टाइप करें और यहां से आपको डाउनलोड कर लेना है। तो ऐसी और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल टेक फ्यूचर 01 को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करो।